नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आप एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल इलेक्ट्रॉनिक रेडियो में। तो दोस्तों, आज मैं फिर से एक बार आपके पास वीडियो लेके आ गया हूँ। ठीक है, तो आज जो मैं डिस्कशन करूँगा कि क्योंकि कट ऑफ के ऊपर काफ़ी डाउट्स हैं अभी कि कट ऑफ क्या रहेगा, तो एक प्रेडिक्शन टाइप ही है ये, क्योंकि 556 से कंपैरिजन आज मैं करूँगा। ठीक है, 556 जो पोस्ट कोड था, तो पहले एक बार देख लेते हैं कि जब टाइपिंग टेस्ट उसका हुआ था तो उसके बाद हमारा क्या सिनेरियो बना था। ठीक है, तो एक बार आप देख लें, ये 556 मैंने डाउनलोड किया है टाइपिंग का रिज़ल्ट। ठीक है, तो ये हमारा जो टाइपिंग हुआ था वो आप देख लीजिए कि आपका जो टाइपिंग का टेस्ट था, ठीक है, वो स्क्रीनिंग टेस्ट जो पहले हुआ था वो 28 अप्रैल को हुआ था। ठीक है, 2017 को। ठीक है, और उसके बाद जो टाइपिंग टेस्ट का बीच में गैप देख लीजिए आप, लगभग अप्रोक्सीमेट 5-6 महीने का गैप है। ठीक है, और कि जो कंडक्ट हुआ है, ठीक है, जो डेट जिस डेट को हेल्ड हुआ था उसके बीच में। ठीक है, और अपना जो सिलेक्टेड कैंडिडेट थे जो उस टेस्ट में, ठीक है, सिंपली देखिए आप, मतलब 10,030 कैंडिडेट थे जो 1:10 में बुलाए गए थे। ठीक है, तो इसके बाद जो हमारा आउट ऑफ जो 10,030 कैंडिडेट थे उसमें से सिर्फ मतलब 7,200 अप्रोक्सीमेट, ठीक है, इन्होंने हमारे मतलब टाइपिंग टेस्ट में पार्टिसिपेट किया था। उसमें से भी हमारे जो 2228 कैंडिडेट थे अब्सेंट रहे थे। ठीक है, ये कैंडिडेट अब्सेंट रहे थे, और उसमें से हमारे इतने कैंडिडेट जो थे, ठीक है, इन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया था। ठीक है, और इतने टेस्ट देने के बावजूद हमारे 4,038 कैंडिडेट जो थे फाइनल क्वालिफाइड हुए थे। बट उन क्योंकि 1:3 में सेलेक्ट करते हैं ये, तो उसमें भी 3452 हमारे सेलेक्ट हुए थे कैंडिडेट। तो इसको मैं इसलिए दिखाया क्योंकि आपको यहाँ से मैं ये डाटा यूज़ किया है आगे। तो टोटल पोस्ट जी जो थी वो अभी यहाँ पे 1156 थी। तो मैं अभी एक्सेल में आपको दिखा देता हूँ। मैंने एक एक्सेल यहाँ पे ड्रॉ किया है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा एनालिसिस टाइप बनाया है कि 1156 पोस्टें थी, वो टाइपिंग टेस्ट में हमारे सिलेक्ट हुए थे टोटल 10,030 कैंडिडेट्स। ठीक है, और उसमें अब्सेंट थे अपने 2228। तो इसका परसेंटेज अप्रोक्सीमेट आता है 22%। ठीक है, मतलब 22.21 आ रहा है। ठीक है, ये परसेंटेज मैंने कैलकुलेट कर लिया है। और जो क्वालिफाइड कैंडिडेट थे वो 4,038 थे। ठीक है, तो ये अप्रोक्सीमेट हमारा 44% के करीब बनता है। ठीक है, और उसके बाद हमारा 1:3 में 3452 इन्होंने सेलेक्ट किए थे। और अगर मैं कंपैरिजन अभी करता हूँ पोस्ट कोड 817 से, ठीक है, कि कैसे ये बैठता है। ठीक है, मतलब इन दोनों का कंपैरिजन एक टाइप का बना रहा हूँ मैं। ठीक है, तो 1800 जो 67 पोस्टें थी टोटल, और उसमें से टाइपिंग टेस्ट में 19,024 सेलेक्ट हुए हैं। तो अगर मैं अप्रोक्सीमेट 20% भी इसके अकॉर्डिंग भी लूँ, ठीक है, 22% यहाँ पे आया था, तो यहाँ पे मैं 20% लेके चल रहा हूँ। ठीक है, सिंपली तो क्योंकि 20% तो अप्रोक्सीमेट रहेंगे ही। ठीक है, तो इससे कम ही लेके चल रहा हूँ अभी मैं। ठीक है, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट इसमें सिलेक्टेड 9,000 कैंडिडेट ज़्यादा सिलेक्ट हुए हैं। ठीक है, तो रेशो इसका बढ़ भी सकता है। ठीक है, बट 20% एक टेंटेटिव लेके चल रहा हूँ। ठीक है, अगर इसको मतलब ज़्यादा बढ़ाएंगे भी तो अप्रोक्सीमेट 25% तक जो है जा सकता है। ठीक है, और घटने की जो क्रम है, मतलब ±2% का आप रख लीजिए अप्रोक्सीमेट जो मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, इतना रह सकता है, ये वेरिएशन इसमें रहेगी। ठीक है, ये मेरा पिछला मतलब जो आया था हुआ था 556, उसके हिसाब से प्रोडिक्शन है। और इतने अब्सेंट थे, और उसमें से क्वालिफाइड जो अपने थे, देखिए जो क्वालिफाइड किया था, ठीक है, वो यहाँ पे किया था अप्रोक्सीमेट 53, सॉरी, यहाँ पे जो क्वालिफाइड किया था 556 में, ठीक है, वो किया था टोटल 43, मतलब 44% कैंडिडेट जो थे वो क्वालिफाई कर गए थे। ठीक है, और मैं यहाँ पे लेके चल रहा हूँ टोटल 50%। ठीक है, 50% भी हो सकता है। ठीक है, ये वेरिएशन रहेगा। ठीक है, बट मैं उससे ज़्यादा ही लेके चल रहा हूँ। बट इस केस में, इस बार के केस में थोड़ा ये था कि टाइपिंग टेस्ट बहुत जल्दी, देखिए पिछली टेस्टों में थोड़ा सा टाइम जो मिलता था, 556 में थोड़ा सा टाइम तो मिला था, बट इस केस में उन्होंने ज़्यादा टाइम नहीं दिया था। अप्रोक्सीमेट 10-12 दिन दिए थे टाइपिंग के लिए। तो जिन बच्चों की मतलब तैयारी नहीं होगी वो, आई थिंक उनका नहीं हो पाएगा। ठीक है,
क्योंकि टाइपिंग ऐसा चीज़ है जो प्रैक्टिस मांगती है, ठीक है। अप्रोक्सीमेट जो जिस बंदे ने डेली प्रैक्टिस करता है, डेली यूज़ में है, वो तो एक हफ्ते में अगर प्रैक्टिस करेगा या 2-3 दिन प्रैक्टिस करेगा अच्छे से तो उसका निकल जाएगा। बट जो मतलब किसी ने कीबोर्ड देखा ही नहीं है तो वो तो नहीं निकाल पाएगा, ठीक है। उसको अप्रोक्सीमेट अपनी 30 वर्ड पर मिनट लाने के लिए अप्रोक्सीमेट मेरे हिसाब से 4 वीक का टाइम तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है। तो मैं इसको 50% लेके चल रहा हूँ। ये आंकड़ा हमारा कम हो सकता है, ठीक है। इसमें से मतलब कम अगर मैं लेके चलूँ, अगर मैं 50% को ना मानूँ, 45% ही मेरे क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। तब ये 68 के करीब बैठेगा, ठीक है। बट हम 50% लेके चलते हैं इसको कि 50% तो क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। 50% तो क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। तो 50% करेंगे तो अप्रोक्सीमेट इतनी वैल्यू बैठ रही है। अगर 55 लेके चलो, ठीक है, 55 लेके चलते हैं तो हमारा, ठीक है, अप्रोक्सीमेट इतने कैंडिडेट जो हैं वो मतलब आगे जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद जो आपको पता ही है कि उसके बाद अगर होगा तो 1:3 में तो अप्रोक्सीमेट आपका 5600 के करीब कैंडिडेट जो हैं, इतने कैंडिडेट जो बुलाएंगे। तो मैं अपने हिसाब से, मेरे को जहाँ तक वो लग रहा है प्रेडिक्शन के हिसाब से 50%, और इससे कम भी हो सकता है, ठीक है, इससे कम भी होगा, ठीक है। मेरे को तो ये लग रहा है कि ये कम जाएगी ये रेशो, ठीक है, 50% से। बट इसमें मतलब ये जो वीडियो बनाने का एक मकसद था कि एक मतलब टेंटेटिव जो बोलते हैं कि एक टेंटेटिव सोच आ जाएगी कि कितने कैंडिडेट्स हमारे क्वालिफाइड होंगे। तो जिनके लोअर नंबर हैं, ठीक है, वो होप ना छोड़े अभी भी, ठीक है। अगर टाइपिंग टेस्ट है आपका, टाइपिंग टेस्ट दें, ठीक है, क्योंकि पता नहीं है कि एक्चुअल में कितने, मतलब क्योंकि होप, अगर आप होप रखिए, ठीक है, क्योंकि 556 में पिछले केस को नहीं लेंगे क्योंकि वो पिछला केस था कि उस पर मेरिट कम गई थी, ठीक है। बट इस केस में भी आप ये सोच के जरूर चलिए कि आप मेरिट कम जाने के चांसेस हैं पेपर को देखते हुए, और अपना टाइपिंग टेस्ट इतना जल्दी मतलब इन्होंने दे दिया है तो, ठीक है। और टाइपिंग टेस्ट के रिज़ल्ट की बात करें तो रिज़ल्ट जो अपना अप्रोक्सीमेट मतलब 1.5-2 महीने ले लेता है, ठीक है, आयोग। तो इस बार शायद हो सकता है क्योंकि इन्होंने जल्दी मतलब इसको प्रोसेस करने के लिए मतलब बोला है, तो आई थिंक हो सकता है कि ये 1-1.5 महीने में ही रिज़ल्ट निकाल दें, ठीक है। ये मतलब अजम्पशन है कि हो सकता है कि जल्दी निकाल देंगे। तो यही आज का वीडियो था मेरा, थोड़ा सा बताने का मतलब था आपको कि आप एक बार मतलब जो कैंडिडेट्स जो सोच रहे हैं कि उनके कम मार्क्स हैं और हम तैयारी करें क्या नहीं करें, तो आप तैयारी करिए, अच्छे से तैयारी करिए, ठीक है, टाइपिंग दीजिए, आपके चांसेस बन सकते हैं बहुत, मतलब बन जाएंगे, ये भी हो सकता है, ठीक है। क्योंकि जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ पिछले इसको, तो देखो मैंने इससे कम ही रेशो लिया है, ठीक है, पिछले वाले से कम ही मतलब परसेंटेज लिया है, ठीक है। अब्सेंट भी इससे भी 20% मैंने लिया है, 25% तक जा सकता है ये, ठीक है, क्योंकि मेरे खुद नॉन कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनकी अच्छे जॉब लग गई है, ठीक है। तो ऑलरेडी वो सरकारी जो जॉब कर रहे हैं, ठीक है, तो उन्होंने क्या है कि तैयारी नहीं की थी, बट ये है कि वो भी कई जो हैं उनको डिफेंस में लग गई, बीएसएफ में लग गए कई, ठीक है, जो मेरे नॉन है, तो उन्होंने भी मतलब नहीं दिया है, ये टाइपिंग टेस्ट के लिए नहीं देंगे, ठीक है। और किसी का कोई मेडिकल इमरजेंसी भी है बहुत, या कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स भी हैं, तो वो नहीं दे रहे हैं, तो ये चीज़ आपकी बढ़ सकती है। और मैं अंत में यही बोलना चाहूँगा कि एक प्रेडिक्शन बेसिस है, ठीक है, इसको आप ऐसे ना मानना कि पत्थर की लकीर हो गया ये, ठीक है, ये वेरिएशन आ सकती है इसमें, बट अप्रोक्सीमेट इसी के इर्द गिर्द चीज़ें रहेंगी, ठीक है। इससे कम भी हो सकती हैं थोड़ा, और ज़्यादा भी हो सकती हैं, ठीक है, ठीक है। तो इसको एक प्रेडिक्शन मान के चले ताकि आपको मतलब एक मोटिवेशन सा मिले जो थोड़े कम मार्क्स वाले हैं, ठीक है। जो ज़्यादा मार्क्स वाले हैं, जो 50+ हैं, उनके तो चांसेस हैं ही हैं, ठीक है। और जिनके थोड़े से कम मार्क्स हैं, ठीक है, जो अपना जनरल कैटेगरी के हैं कुछ एक, ठीक है, वो भी अपनी होप ना छोड़े, अपनी टाइपिंग पे ध्यान दे। आप अगर टाइपिंग क्लियर कर जाएंगे तो आपके चांसेस बन जाएंगे, ठीक है। जिस दिन आपका टाइपिंग का रिजल्ट आएगा उस दिन आपको होप आपकी जाग जाएगी, ठीक है। तो इसलिए, और मैंने मतलब अभी आपको एक गूगल फॉरम बनाया था, ठीक है, अभी तक देखिए इसमें 137 तक रिस्पॉन्सेज आ गए हैं, ठीक है, अप्रोक्सीमेट। तो 137 तक रिस्पॉन्सेज आ गए हैं इसमें, तो अगर आप लोग इसको अप्रोक्सीमेट 500 तक भी कर देंगे तो एक कट ऑफ की प्रेडिक्शन हम लगा पाएंगे, ठीक है। ये आंकड़ा बढ़ रहा है, ठीक है, पिछली वीडियो में अप्रोक्सीमेट आई 64 के करीब था, 64 के, तो ये बढ़ रहा है, ठीक है। इसका लिंक मैं फिर से अपने
डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ठीक है। आप शेयर करिए, ठीक है, ताकि एक्चुअल कट ऑफ आ जाए, ठीक है। तो और डाटा जो है इसमें सही भरिएगा, ठीक है, ये भी मेरा रिक्वेस्ट रहेगा। तो जैसे ही ये 500 तक पहुंचता है या 1K तक पहुंचेगा तो मैं इसके ऊपर एक अच्छा सा वीडियो बनाऊंगा, उस पर क्या प्रेडिक्शन रहेगी, उससे हमें आइडिया सा लग जाएगा कि हमारी कट ऑफ कहाँ पे बैठेगी, ठीक है, अप्रोक्सीमेट आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए सबका बहुत बहुत